अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एससी इन्वर्टर 810 लूम का बताने जा रहा हूँ। ये है कार्ड एससी इन्वर्टर। ये कार्ड फॉल्ट दे रहा था एमरजेंसी स्टॉप फ्रॉम एससी इन्वर्टर। तो इसमें जो आईजीबीटी मॉड्यूल लगा हुआ है ना, वो यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। इस आईजीबीटी मॉड्यूल को ये ऑप्टो कपलर ऑपरेट करवाते हैं। इन ऑप्टो कपलर को जो 15 वोल्ट आते हैं वो ये रेगुलेटर आईसी लगे हुए हैं। तो ये जब वोल्ट कम कर जाए ना 15 वोल्ट से, तो ये फॉल्ट देना शुरू कर देते हैं। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये रहा इसका इनपुट, 24 वोल्ट आ रहे हैं, और ये रहा इसका आउटपुट 1494 आ रहे हैं। तो ये 1494 पे नहीं चलाएगा। इस कार्ड में लाजमी 15.5 से अबव वोल्ट होने चाहिए। इतने होंगे तो ये चलाएगा, नहीं तो फॉल्ट ही आएगा। और साथ में आपको ये भी बताता जाऊं, बाज़ इनके चलते चलते ना आरपीएम कम हो जाते हैं या ज़्यादा हो जाते हैं। फ़र्ज़ किया हमने 800 आरपीएम रखे हुए हैं, ये चलते चलते 850 कर देता है या 890 कर देता है या 750 कर रहा है। ऐसे फॉल्ट में भी यही रेगुलेटर आईसी ही आपने चेंज करने हैं। ये रेगुलेटर आईसी आप चेंज करेंगे तो फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। ये 14.94 आ गया। ये आप अगले चेक करें, ये 15.4 दे रहा है। ये काबिल बर्दाश्त है, चल जाएगा। पंद्रह इशारे 14 हो गया। तो ये आउटपुट दे ही नहीं रहा। इसके 15.12 वोल्ट आ गया। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। इसके 14.94 ये काबिल बर्दाश्त है, लिहाजा आप ये चेंज करेंगे तो आपका फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। ये सामने से देखें, ये मैंने सप्लाई दे के इसको ऑन रखा हुआ है। तो ये रेगुलेटर आईसी लगे हुए हैं 7815। और इसमें यह भी ख्याल रखें कि आपके पास जो रेगुलेटर आईसी हैं वो असल हों। अगर आप लोकल लगाएंगे वो काम नहीं करेंगे। फॉल्ट आपका क्लियर नहीं हो रहा तो किसी चालू बोर्ड से, चालू एसी इन्वर्टर जो हो, उससे रेगुलेटर आईसी निकाल के इसमें लगाएं, आपका फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। और अगर आपको नाज़रीन ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको सब्सक्राइब करें और लाइक करें। सब्सक्राइब करेंगे तो आइंदा हम नेक्स्ट टाइम जो भी वीडियो बनाएंगे वो आप तक पहुंचेगी।